किसी की जान बचाना और उसे प्यार देना ये भी इंसानियत है। आज इस आदमी ने इस वीडियो के जरिए सिखा दिया। इस आदमी को जमीन के नीचे से कुछ आवाज सुनाई दी। जब उसने मिट्टी हटा के देखा तो उसे कुछ तोते के बच्चे दिखाई दिए। आदमी बिना एक पल गवाए उन्हें अपने घर में लेके गए, उन्हें प्यार दिया, खाना दिया और वक्त के साथ वो नन्हे तोते सुंदर और परों वाली तोतों में बदल गए। आखिरकार वो दिन भी आया जब ये तोते अपनी पहली उड़ान भरी। आजादी, मोहब्बत और मुस्कान, ये तीनों एक साथ चमक उठे। इन तोतों के लिए एक लाइक जरूर करना और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना।